कैसे हो आप सभी लोग गाइस। आज की मौसम भाई मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, जैसे कि देख सकते हो बारिश पड़ रही है। और बारिश में ऐसे में पता है हमारा मन क्या करता है, खाने पीने के लिए अच्छी अच्छी चीज़ खाने पीने के लिए मन करता है। लेकिन हमने आज क्या लिया है, ये कुल्हड़ वाली चाय। कुल्हड़ वाली चाय बारिश के मौसम में पीने का मज़ा ही कुछ और है भाई। कभी भी ट्राई करके देखो, बहुत मज़ा आता है, आनंद बहुत आता है, खासतौर से बारिश के मौसम में। और थोड़ा ठंडा ठंडा मौसम हो ना, पीने का मज़ा ही कुछ और है। तो गाइस चेस करो मेरे साथ और एंजॉय करो इस सुहाने मौसम को, बारिश के मौसम को मज़े लेते हैं। चलो मज़े लो आप भी। बहुत आनंद आ रहा है मेरे भाई, बहुत ज़्यादा। और ये भाई मार्केट है, मेरठ नगर की, मेरठ की मार्केट है ये, पीछे देखो।